हेलो मिस्टर गंगू जी। आपका फ़ोन की घंटी बहुत देर से बज रहा है। कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए गंगू जी। मिस्टर गंगू प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपका फ़ोन बहुत देर से बज रहा है गंगू भाई, प्लीज़ एक बार फ़ोन उठा लीजिए ना। शायद किसी को अर्जेंट बात करनी होगी आपसे गंगू जी, इसलिए कृपया करके फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर गंगू प्लीज़ पिकअप द कॉल, प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए एक बार।